Hello everyone, welcome back to my channel Milestones in Biology. I am Vinita Vishnoi. So let's start with today's video. Today I am starting with a new topic, that is transcription. Again, a very important topic, having a good weightage in your board exam as well as in the NEET exam. So ये जो transcription होता है, before I come up with this point, this topic, I want to talk about a small topic which I have already taught you in my previous video. Still, I want to recap that. In 1958, जो क्रिक scientist थे, he has given central dogma of molecular biology. Central dogma of molecular biology. Central dogma means a very important content of molecular biology. According to him, DNA first converts itself into mRNA form, and then mRNA helps in protein formation. This DNA to mRNA is transcription, and this is translation. This happens in nucleus and translation happens in cytoplasm. So this is a very important pathway in which this DNA makes protein, and the whole importance of DNA is that only it holds the message of protein synthesis. So this is a very important concept which is called as central dogma of molecular biology. So it's a very important statement given by Crick in 1958. This is a unidirectional flow. Unidirectional flow. क्योंकि ये जो protein है, ये DNA नहीं बना सकता. ये एक ही direction में जाता है. DNA mRNA बनाएगा, mRNA protein बनाएगा. So it's a unidirectional flow. This process, now we have to concentrate on transcription process. So let's talk about transcription. Transcription is a process which occurs in a life cycle of cell in interphase. Interphase mein, interphase ke gap 1 and gap 2 mein transcription hota hai, mRNA formation hota hai. And you know, S phase mein duplication, replication of genetic material hoga. For this transcription, there are many things required. First of all, DNA segment is required. That DNA segment which helps in formation of mRNA is called transcription unit. And there are different enzymes which are required for this process. So let's talk about the DNA segment first. Transcription unit. Transcription unit means DNA segment which is going to make mRNA. This transcription segment is having, transcription unit is having three parts, three regions. One is promoter, structural gene, and terminator. So, ये तीन regions होते हैं transcription unit में. The process obviously will start with the promoter. Then, structural gene is the main transcription unit part which is going to make mRNA. And termination is that region where it will stop. Terminator. Terminator region is that segment of transcription unit where this process of mRNA will stop. Now one by one we will talk about this. First is promoter. ये जो promoter होता है, जो DNA segment होता है, उसके 5 prime end पे होता है, जिसको हम बोलते हैं upstream. Upstream of structural gene. Before I
teach you next about it, I want to tell you, this is DNA segment. There are two strands. One is 3 prime, 5 prime, 5 prime, 3 prime. The segment of which mRNA is forming, that segment is called template, antisense, or anticode. आप ये तीनों वर्ड दे सकते हैं. Whereas opposite to that is coding strand. Fine. So हमको mRNA किसका चाहिए? We want mRNA of this template strand. ठीक है? Antisense. Why we are calling it antisense? क्योंकि see code का ही डीकोडिंग होना चाहिए. फाइन. सो डीएनए जो है अपना सेंस ट्रांसफर करता है. अगर एंटी सेंस की बात करें तो ये क्या करेगा, अगर इसके पास ए है, यहां पे ए है तो इधर यू होगा, यहां पे जी है तो यहां पे सी होगा, यहां पे टी है तो यहां पे ए होगा. सो वी वांट प्रोटीन रिलेटेड टू दिस पार्ट ऑफ mRNA, तो ये सेंस होगा और ये सेंस किससे हो रहा है, इस एंटीसेंस से. सो वी विल कॉल दिस सेगमेंट ऑफ डीएनए एज एंटीसेंस और एंटीकोड और टेम्पलेट. और ये जो है, क्योंकि दिस इज द डीएनए स्ट्रैंड. फाइन. दिस इज द डीएनए स्ट्रैंड. अब इसका जो कॉम्प्लीमेंट्री है ये क्या होगा, टी होगा, ये सी होगा एंड ये होगा यू, सॉरी ए. सो यू कैन सी ये डीएनए है और ये एमआरएनए है, तो ये मैच कर रहा है, दे आर सेम, दैट इज व्हाई दिस इज कॉल्ड कोडिंग स्ट्रैंड. तो हमें जिसका एमआरएनए चाहिए उस डीएनए सेगमेंट को यू विल कॉल इट एज एंटीसेंस और एंटी कोड सेगमेंट. एंड उसका जो ऑपोजिट कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड है उसको हम कोडिंग स्ट्रैंड बोलेंगे. नेक्स्ट, I was telling that if this is the DNA segment or transcription unit, अगर हम इसे transcription unit कहते हैं, इस transcription unit के, I said that 5 prime end पे promoter is there, but ये जो मैं sense बोल रही हूँ, I am talking through this coding sequence, मैं coding sequence के sense में बोल रही हूँ that This promoter is present upstream to this structural gene. ये जो structural gene है इसके upstream, मतलब 5 prime end पे, मतलब ये वाले. Fine. So we will calling it as 5 prime end with context to coding sequence. Promoter वो site होता है जहां पे RNA polymerase एंजाइम विल बाइंड. जो प्रमोटर होता है उसको रिकग्नाइज करता है आरएनए पॉलीमरेज. उसके पीछे रीजन है, बिकॉज ये जो प्रमोटर रीजन है इट इज रिच इन थायमिन एंड एडेनिन. इट इज रिच इन बोथ. ठीक है. तो अब प्रमोटर रीजन, अगर हम प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स की बात करें, तो प्रोकैरियोट्स के केस में प्रमोटर रीजन इज मेड अप ऑफ 6 न्यूक्लियोटाइड एंड इन केस ऑफ यूकैरियोट्स इट इज मेड अप ऑफ 7 न्यूक्लियोटाइड्स. द प्रमोटर रीजन ऑफ prokaryotes is called pribnow box, and the promoter region of this is called tata box or hognes
बॉक्स. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस. तो ये जो रीजन्स होते हैं यहाँ पे प्रमोटर रीजन में जो थाइमिन और एडिनाइन है दैट विल बी इन अ गुड अमाउंट एंड दिस इज द प्रमोटर एंड दिस इज वॉट दिस आरएनए पॉलीमरेज इज गोइंग टू रिकग्नाइज एंड act and it will start acting as a RNA polymerase which will start the polymerization of RNA. So again I'm telling you, jo promoter hota hai, wo upstream hota hai and we are calling it as upstream because wo 5 prime end pe present hota hai coding strand ke. And jo coding sequence, jo promoter hota hai, promoter prokaryotes and eukaryotes mein wo part hai jahan se RNA polymerase will start forming which will initiate the process. तो prokaryotes में 6 nucleotides से बना है and eukaryotes में वो 7 nucleotides से बना है. इसे Pribno box बोलेंगे and eukaryotes के case में you will call it Tata box or Hoogness box. Now the next is the structural gene. Structural gene is that part of transcription unit of which mRNA is formed and from that protein will be formed. तो promoter region का mRNA transcription जो होता है वो नहीं होता. And then next is the terminator. जो terminator है that is the place where when RNA polymerase will come it will detach from the DNA segment and mRNA formation is done. ये जो होगा जो टर्मिनेटर होता है इट इज एट द 3 prime end जिसको हम डाउनस्ट्रीम कहेंगे. ठीक है, वो 3 prime end पे प्रेजेंट होता है कोडिंग सीक्वेंस के और इसको हम डाउनस्ट्रीम पोजीशन कहते हैं. ठीक है, सो अगेन आई एम रिपीटिंग, जो प्रमोटर है दैट इज एट द 5 prime end ऑफ कोडिंग सीक्वेंस एंड 3 prime end of antisense. Fine. Whereas in case of terminator, this is terminator is present at the 3 prime downstream present hota hai coding sequence ke and upstream present hota hai antisense sequence ke. ठीक है, ऐसे आप लोगों को याद रखना है. So there are 3 segments: promoter, structural, and terminator. स्ट्रक्चर का हमको mRNA चाहिए होता है फॉर प्रोटीन सिंथेसिस. नाउ क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट, देन आई विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक दैट इज द एंजाइम्स व्हिच आर रिक्वायर्ड फॉर दिस ट्रांसक्रिप्शन. सी, ये जो अभी हम बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि हमें किस किस चीज की जरूरत है ट्रांसक्रिप्शन के लिए. लेटर ऑन विल मूव टू द प्रोसेस ऑफ और द मैकेनिज्म ऑफ ट्रांसक्रिप्शन. सो क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट. So next we are talking about enzymes. In fact enzyme बोलूँ तो होगा, जो enzyme यहाँ पे act कर रहा है that is RNA polymerase. RNA polymerase जो enzyme है इसके पास 2 units हैं. One is called core enzyme part. Plus it requires sigma factor. जो RNA polymerase है हम बात करते हैं prokaryotes and eukaryotes. Prokaryotes में ये जो RNA polymerase होता है it is made up of 5 subunits. 2 alpha, beta dash, beta and omega. These are the 5 subunits in case of prokaryotes. RNA polymerase ke 5 subunits hai and this is called core enzyme. And when it attaches with the sigma factor, it becomes RNA polymerase. Okay, जो मैंने आपको ऊपर बताया. In case of eukaryotes, eukaryotes जो होते हैं इसमें 3 type के RNA polymerase होते हैं. 1, 2 and 3 RNA
पॉलीमरेज। ये जो आरएनए पॉलीमरेज 1, 2 और 3 हैं, इनके अलग अलग फंक्शंस हैं। जैसे कि आरएनए पॉलीमरेज 1 जो है, इट हेल्प्स इन फॉर्मेशन ऑफ आरआरएनए, और ये जो होता है न्यूक्लियोलस में होगा, एंड इट इज गोइंग टू हेल्प इन फॉर्मेशन ऑफ आरआरएनए ऑफ 28S टाइप, 18S टाइप एंड 5.8S टाइप। ये तीन आरआरएनए का फॉर्मेशन जो है, ये आरएनए पॉलीमरेज 1 करेगा। आरएनए पॉलीमरेज 2 जो है, इट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन, जो कि एमआरएनए या आप इसको हेट्रोजिनस आरएनए बोल सकते हैं। तो जो मेन आरएनए बनाने वाला होता है एमआरएनए, वो होता है पॉलीमरेज 2। जो ये थर्ड वाला है, इट हेल्प्स इन सिंथेसिस ऑफ टीआरएनए, 5 एसआरएनए एंड स्मॉल न्यूक्लियर आरएनए एंड स्मॉल साइटोप्लाज्मिक आरएनए। ये सारे चीज का जो फॉर्मेशन होता है वो आरएनए पॉलीमरेज 3 करता है। सो द वर्क इन यूकैरियोट्स इज लिटिल कॉम्प्लिकेटेड, बट देर आर 3 डिफरेंट एंजाइम्स जो डिफरेंट वर्क करेंगे। सो आरएनए पॉलीमरेज के ये 3 टाइप्स हो गए एंड इनके फंक्शंस हो गए। नाउ इफ वी टॉक अबाउट प्रोकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स का जो पॉलीमरेज है उनके इतने सारे सब यूनिट्स हैं। इन सारे सब यूनिट्स के अलग अलग फंक्शंस होते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं बीटा डैश की, सो बीटा डैश जो होता है, इट हेल्प्स इन बाइंडिंग विद डीएनए। जो अल्फा होता है, ये हेल्प करता है रिकग्निशन ऑफ प्रमोटर को ढूंढने में, रिकग्नाइज करने में अल्फा का फंक्शन होता है। डीएनए को बाइंड करने में बीटा डैश का फंक्शन होता है। एंड जो बीटा है, इसका फंक्शन की बात करें तो ये सिग्मा फैक्टर से अटैच होता है। फाइन, सो दीज आर द डिफरेंट फंक्शन ऑफ आरएनए पॉलीमरेज ऑफ प्रोकैरियोट्स। सो दिस इज ऑल अबाउट द थिंग्स व्हिच रिक्वायर्ड इन केस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन। नाउ वन मोर थिंग आई वांट टू ऐड ओवर हियर, ये जो ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होती है एंड इस ट्रांसक्रिप्शन यूनिट का जो स्ट्रक्चरल जीन होता है, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड सिस्ट्रॉन। वॉट इज सिस्ट्रॉन? इट इज द स्मॉलेस्ट यूनिट विच हेल्प्स इन प्रोटीन फॉर्मेशन। तो ये डीएनए का स्मॉलेस्ट रीजन होता है। आई एम राइटिंग हियर, सिस्ट्रॉन इज स्मॉलेस्ट रीजन ऑफ डीएनए फॉर प्रोटीन सिंथेसिस। मैंने सिस्ट्रॉन के बारे में आपको मेरे प्रीवियस वीडियोस में भी बताया है, मैं वापस से ये सब रिपीट कर रही हूं एक बार। अगर हम सिस्ट्रॉन की बात करते हैं, सो सिस्ट्रॉन जो होते हैं वो 2 टाइप के होते हैं। वन इज मोनोसिस्ट्रॉन एंड पॉलीसिस्ट्रॉन। मोनोसिस्ट्रॉन मतलब मोनो मीन्स वन, दिस इज दैट सेगमेंट ऑफ डीएनए विच इज हैविंग मैसेज फॉर जस्ट वन पॉलीपेप्टाइड चेन, और आप बोल सकते हैं ओनली वन प्रोटीन। यू विल सी दिस इन यूकैरियोट्स, वेयर एज इन पॉलीसिस्ट्रॉन वन सिस्ट्रॉन हैज मैसेज फॉर मोर देन वन प्रोटीन, एक से ज्यादा प्रोटीन के लिए ये वर्क करते हैं, एंड आप इसे प्रोकैरियोट्स में देख सकते हैं। अब प्रोकैरियोट्स में आप देखते हैं तो प्रोकैरियोट्स के केस में लैक ओपेरॉन ऐसा सिस्टम जो लैक्टोज की प्रेजेंस में वर्क करता है, उसमें जो स्ट्रक्चरल जीन्स है दोज आर पॉलीसिस्ट्रॉन, बिकॉज दे मेक मोर देन वन
प्रोटीन, वहां उस केस में तीन डिफरेंट प्रोटीन्स बनते हैं, मतलब तीन डिफरेंट एंजाइम्स बनते हैं। मोनोसिस्ट्रॉन में सिर्फ एक ही प्रोटीन बनता है। दिस इज मोर कॉम्प्लिकेटेड एंड इट इज लेस। इस केस में जो कॉम्प्लिकेशन होती है वो इसीलिए क्योंकि इनका जो सिस्ट्रॉन होता है, सिस्ट्रॉन इज इंटरप्टेड, नो इंटरप्शन। इसका मतलब होता है ये है कि यहां जो कोडिंग सीक्वेंस है, वो कोडिंग सीक्वेंस जो एमआरएनए बनाता है, उस कोडिंग सीक्वेंस के बीच में नॉन कोडिंग सीक्वेंस प्रेजेंट होते हैं। नॉन कोडिंग सीक्वेंस प्रेजेंट होंगे कोडिंग सीक्वेंस के बीच में, तो दैट इज द रीजन वी कॉल इट एज इंटरप्टेड जीन्स। इसके बारे में मैं आगे जब भी हम ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, दैट टाइम आई विल टीच यू दिस। टिल देन यू जस्ट हैव टू अंडरस्टैंड, इन टुडेज वीडियो आई हैव टॉट यू अबाउट द ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। ट्रांसक्रिप्शन यूनिट के तीन ही पार्ट्स होते हैं, प्रमोटर जो कि अपस्ट्रीम होता है कोडिंग सीक्वेंस के, मतलब टुवर्ड्स 5' एंड, एंड दैट इज द प्लेस वेयर इट इज बीन रिकॉग्नाइज्ड बाय डीएनए पॉलीमर, आरएनए पॉलीमरेज, एंड द आरएनए प्रोसेस विल इनिशिएट फ्रॉम दैट पॉइंट, एंड एज सून एज द टर्मिनेटर विल कम, दैट रीजन इज प्रेजेंट एट द डाउनस्ट्रीम ऑफ कोडिंग सीक्वेंस, 3' एंड पे प्रेजेंट होता है, और वहां पे जैसे ही आरएनए पॉलीमरेज आएगा प्रोसेस विल बी कट ऑफ। देन आई हैव टॉट यू अबाउट द एंजाइम्स व्हिच आर रिक्वायर्ड इन दिस प्रोसेस। सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज वीडियो, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर, कीप लर्निंग, बी सेफ एंड स्टे ट्यून्ड।